हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग। आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। भाई है महिंद्रा का 295 DI टर्बो गाड़ी बिकने वाली है। इसकी लुक हम आपको चेक करवा देते हैं, चारों तरफ से देख लीजिए गाइस। आप इसकी लुक चारों तरफ से देख ही ले। यह गाड़ी भाई सिर्फ 6,000 घंटे चली हुई है। इसके टायर सिर्फ 30% घिसे हुए हैं और बाकी 70% अभी बचे हुए हैं। इसमें टायर भी आपको बता देता हूँ, इसके 13, 6, 28 के टायर इसमें लगे मिल जाएंगे आपको। इसका दाम मात्र 2.5 लाख रुपए है। जिस भी भाई को चाहिए वो कमेंट में हेलो लिख दे और अपना मोबाइल नंबर। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब